बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपके साथ बहुत ही मज़ेदार और अपनी एक ट्रेडिशनल सी रेसिपी शेयर करेंगे जो कि मेरी ग्रैंड मदर की है। आज हम बनाएंगे कोफ्ते चने की दाल के साथ। तो उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम कोफ्ते बनाएंगे और उसके बाद हम उसकी ग्रेवी बनाएंगे। तो कोफ्ते बनाने के लिए हमें क्या चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। हाफ़ केजी हमने ले लिया बीफ या मटन का कीमा, 4 हम ले लेंगे सब्ज़ मिर्चें और 1 मीडियम साइज़ प्याज, 1 जवा जो है हम ले लेंगे लहसुन का और 1 कप सब्ज़ धनिया, ये मेरे अपने गार्डन का है। फ्रेश कोरिएंडर 1 टेबलस्पून हम ले लेंगे खशखाश, 1 मीडियम साइज़ एग, 1 टेबलस्पून हम ले लेंगे गरम मसाला और इसमें मैंने ले लिया है 2 टीस्पून सूखा धनिया, 5 लौंग और 8 काली मिर्चें और 1 पीस जो है दालचीनी का। और इसके साथ हम ले लेंगे 7 से 8 लाल साबुत मिर्च। इनको हम फ्राई पैन में डालेंगे और फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसको कीमे में ऐड अप कर देंगे। 1 टीस्पून हम ले लेंगे कुटी लाल मिर्च, 1 टीस्पून हम ले लेंगे सॉल्ट। तो आइए व्यूअर्स, अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें स्पाइसेस जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा कर सकते हैं जैसे आपको रिक्वायर्ड हो। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं।